हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों आज मैं आपको दिखाने वाला हूं वेपर एब्जॉर्प्शन रेफ्रिजरेशन टेस्टरी। ये जो आप देख रहे हैं फ्रिज, ये वेपर एब्जॉर्प्शन पेपर करता है और इसको मैं ओपन कर रहा हूं। ये ओपन करने के बाद आप देखिए, ये जो आप देख रहे हैं एलिमेंट, ये है हमारा थर्मोकपल जो कि टेम्परेचर सेंस करता है फिन्स का, और ये फिन्स हैं। इसको बंद करने के बाद इसके बगल में आप देख रहे हैं, ये है हमारा रीडिंग। ये सब इसमें रीडिंग शो करता है। ये फर्स्ट वाला जो है इसमें टेम्परेचर शो करता है, ये बगल वाला वोल्टेज है, ये एम्पियर है, ये मेन ऑन ऑफ करता है इंडिकेटर है, और ये हीटर ऑन ऑफ करता है।